हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गोपाल शर्मा और स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल टेक गौरांग में। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं एक एंटी स्पोर्ट गेमिंग कैबिनेट का। तो इस कैबिनेट में आपको क्या क्या मिलेगा बता देता हूँ आपको मोटा मोटा। 3 फैंस होते हैं और आपका इनपुट में मिलेगा आपको एक USB है 2.0, एक HDMI 3.0 और एक ऑडियो इनपुट मिलेगा और एक पावर सेट का बटन मिलेगा पावर का और एक छठा। और जैसी बात करें तो इसमें ATX मदरबोर्ड सपोर्ट कर सकता है। टेम्पर ग्लास के साथ में इसका साइड पैनल होगा। और बात करें तो इसका यूज का ये बहुत ही अच्छा कैबिनेट है। इसको नॉर्मली गेमिंग्स में और जो ग्राफिक्स जो डिजाइनिंग सिस्टम होते हैं वहाँ पे लोग यूज़ करते हैं। ये काफ़ी हैवी ड्यूटी और भारी कैबिनेट है। तो देखते हैं क्या लुक है इसका और क्या चीज़ें एक साथ में और मिलती हैं आपको। देखते हैं गाइस, जिसका ये लुक है बहुत ही अच्छा लुक है इसका। आप देख सकते हैं इसको साइड से तो देखेंगे तो ग्लास पैनल है और काफ़ी बड़ा कैबिनेट है, काफ़ी हैवी ड्यूटी है। और उसमें आप देखेंगे फ्रंट पे इसका एक पावर बटन है, एक रीसेट बटन है। ये 3.0 USB हो गया, ये आपका 2.0 USB हो गया और ये आपका माइक का एक आपका स्पीकर का हो गया। और पीछे से इसका लुक देखेंगे अगर आप तो नीचे इसका बॉटम पे SMPS के लिए दिया गया है स्पेस और यहाँ पे ये आपका मदरबोर्ड का पैनल है। तो गाइस करते हैं इसको असेंबल और देखते हैं इसको असेंबल करने के बाद में किस तरह का। तो गैस ये है इसका मदरबोर्ड 550 है। तो लगाते हैं इसको। तो गैस गीगाबाइट का G550M मदरबोर्ड ये AMD का A4 सर्किट को सपोर्ट करता है और ये राइजन का AMD के राइजन का 5000 सीरीज, 5000G सीरीज, 4000G सीरीज और 3000G सीरीज को सपोर्ट करता है। और रैम की बात करें तो इसमें रैम के 4 स्लॉट होते हैं। DDR4 रैम को सपोर्ट करता है और एक स्लॉट में मैक्सिमम आप 32 GB तक रैम। तो गाइस ये है इसका प्रोसेसर 5600 5600X 5000 सीरीज का प्रोसेसर आता है। गाइस राइजन 5 प्रोसेसर के लिए अलग से मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें आपकी पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। देखेंगे हमारा प्रोसेसर लग गया और कूलिंग फैन लग गया। तो गाइस ये गीगाबाइट का 650 वाट का पावर सप्लाई है जिसमें 80+ ब्रॉन्ज का यूज़ किया गया है, जिसका मतलब होता है कि इसकी जो एफिशिएंसी है वो 80% है। और इस वाले सप्लाई में 100% जापानी कैपेसिटर का यूज़ किया गया है और ये सप्लाई है 3 ईयर वारंटी के साथ में आती है। तो गाइस देखेंगे हमारा सिस्टम अभी रेडी हो गया है असेंबल होके और लाइटिंग वाइटिंग के कनेक्शन भी हो गए हैं इसमें। और ये इसमें ग्लास का पैनल है जो लगा दिया है और किस तरह से इसका लुक आ रहा है। लाइटिंग वाइटिंग का सब कुछ अच्छे से इसमें यूज़ किया गया है। असेंबल होने के बाद में बहुत ही प्यारा लुक आ रहा है इसमें। हेलो फ्रेंड्स, जैसा आप देख रहे हैं कि हमारा सिस्टम भी रेडी हो गया है। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए कि हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा और वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।